Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no love and that's fine. Fuck local radio stations, I got more plays than all of these rappers combined. I'm going again, I've been going in, I'm fed up with so many things, I gotta just let it all. तो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आप सभी का स्वागत है फिर से ब्रांड न्यू वीडियो पे। तो इस वाले वीडियो पे कतई धमाल होने वाला है, क्योंकि कतई शॉटगन से उड़ाने वाला हूँ एक टीम को, मतलब टीम को नहीं, एक बंदे को। ओपी वाला सीन है। तो वीडियो को चलो शुरू कर लेते हैं। तो हम लोग जॉर्जिया पुल जाने के मतलब प्लान में थे। जॉर्जिया पुल में ऐसा लूट नहीं मिलता, बंदे भी नहीं रहते। तो पहले हमारा मोटिव होता है, हम लोग पहले सेब उतर जाते हैं, उसके बाद किल ले लेते हैं। मतलब लास्ट फाइट लेने में जो मज़ा है उसमें और किसी में नहीं। तो मेरे सामने हमारे स्क्वाड के सामने और एक स्क्वाड था, और वो लोग कार लेने के लिए मतलब नीचे उतर गए थे, और कार भी मिल चुका था, और मुझे मिल जाता है शॉटगन। और अभी देखना कैसे जंप करके जंप एंड फायर में एक को उड़ा लेता हूँ। ओ भाई, दूसरा शॉट भी एक बंदे को लगता है, बट बहुत ही कम लगता है, और मुझे मिलता था पिस्तौल। जो पिस्तौल से एक बंदे को नॉक कर देता हूँ। नॉक करने के बाद इन लोगों को भी थोड़ा सा हिट देने की कोशिश करता हूँ, और एक को हेडशॉट भी लगता है, एक हेडशॉट और बॉडी शॉट भी लगता है, बट क्यों नॉक नहीं हुआ पता नहीं। पहले शॉटगन का भी थोड़ा सा गोली लगा था उसको। तो एक बॉट दिख जाता है जिसके पास अच्छा गन है, मतलब AKM है, और AKM तो भाई कहते हैं विस्ट है, तो AKM लेना तो बनता है। तो इसको मारने के बाद मैं इससे AKM ले लेता हूँ, और AKM भाई इसके पास दो AKM। भाई जिधर गन नहीं मिलता ना उधर एक बॉट तो आना ही है, और उसको बॉट को मार के गन अच्छा मिल ही जाता है, सबको मिल जाता है। तो इन दोनों बंदे को फिनिश करने के बाद हम लोग बोट से निकल जाते हैं, क्योंकि आसपास कोई भी कार नहीं होता है। हम लोग बोट से निकल जाते हैं जॉर्जिया पुल के लिए, और जॉर्जिया पुल में ऑलरेडी बंदे चले गए थे, इसलिए हम लोग सिटी साइड मतलब जाने के सोचते हैं। अभी देखना, मतलब हम लोग कहते हैं मज़े में जा रहे हैं अभी। मतलब लोन हीरो के मरने वाला सीन हो, मतलब लोन हीरो कहते मर जाता है इधर, देखना। मतलब इस बंदे को क्या ही बोलूँ मैं। तो सामने मुझे एक बंदा दिख जाता है जो मेरी तरफ मतलब मुझे बॉट समझ के आ रहा था, और ये बॉट समझने की गलती, महंगा पड़ गया बंदे को। तो हमारे इधर 4 ही बंदे थे, तो 4 बंदे तो करते ही, इसको तो आसानी से पेलना है ना। तो इसको मारने के बाद इसका भी दूसरा जो साथी था, मतलब इधर जॉर्जियापुर में 2 ही टीम उतरे थे, मतलब एक डुओ आया था, एक स्क्वाड आया था। तो स्क्वाड के 2 बंदे तो मैं ले गया था, और यहाँ पर डुओ जो था वो आया था। तो अभी लोनिडो को नॉक कर दिया था उसको। भाई AKM भाई कतई बेस्ट है, बेस्ट गन है, तो AKM से ले जाता हूँ इसको आसानी से। तो इधर हो गया था सिटी के साइड क्लियर। तो सिटी क्लियर हो गया था। अभी जॉर्जियापुर में मतलब बंदे थे जो लूट रहा था, और इधर कुछ मतलब बॉट वगैरह वो आ जाता है जिसको मारना है। मतलब KD जो है ना, आसानी से बॉट को किल करके KD सिक्योर हो जाता है, और अपने फ्रेंड लोगों का जो मतलब फ्रेंड लोगों के पास जब बॉट आता है उन लोगों को मार के तो बहुत ही मज़ा आता है। तो इधर देखना ब्रिज कैंप क्या है, तगड़ा वाला सोया हुआ। इधर हम लोग मर जाते अच्छा गोलीबारी करता, तो मतलब अच्छा स्प्रे देता, तो हम लोग इधर ही मर जाते। बट कतई नूब थे बंदे। किसी को नूब बोलना नहीं चाहिए भाई, अच्छा था प्लेयर, बट मार नहीं पाया ना ब्रो। तो इधर हम लोग कार का तो कहते हलवा पूरी टाइट हो गया था, इधर जोन भी आ रहा था, तो कार हम लोग चेंज कर लेते हैं, और चेंज करके बंदे को तो मारना है। और PUBG का क्या ही सस्ता नशा भाई, कार का ग्लिच भाई क्या ही बोलो। अभी देखना कार का ग्लिच क्या OP वाला ग्लिच है। हाँ, चलता ही नहीं है कार। क्या बोलो। तो वो बंदे भी कार चेंज कर रहे थे, मतलब अभी देखना कहते जहर तरीके भाई मारने वाला है AKM के स्प्रे से भाई। तो भाई वीडियो को लाइक कर दो, क्या ही सोच रहे हो, भाई का चैनल है, सपोर्ट दिखाओ, लाइक एंड सब्सक्राइब कर दो भाई। शेयर भी कर देना अपने फ्रेंड लोगों को, उन लोगों को भी बोलना सब्सक्राइब करने के लिए। तो इधर कहते OP वाला स्प्रे मेरे ऊपर आता है, और मैं नॉक हो जाता हूँ आसानी से। तो नॉक होने के बाद मेरे बंदे को तो कोई खबर ही नहीं है कौन नॉक हुआ है। तो मैं बहुत टाइम से बुलाने के बाद और लोग आ जाते हैं लोडेरो, तो मुझे रिवाइव दे देता है। तो रिवाइव देने के बाद अभी तो मतलब मैं रिवाइव होगा तो कहते जहर तरीके से इन लोगों को मारने वाला हूँ। तो इधर मेरा 8 किल हो चुका था, मतलब 2-3 बॉट किल कर लिया था उधर, 2 नहीं 3, हाँ 3 बॉट किल, 5 किल के बाद 8 किल, 2-3 बॉट किल कर लिया था। और अभी देखना OP एक ग्रेनेड डालूंगा। अभी संजू भी नॉक हो गया, जिसको लोनी रिवाइव देने वाला है, क्योंकि मैं रिवाइव के चक्कर में मैं नहीं पढ़ने वाला, क्योंकि मुझे चाहिए किल। तो 10 किल जब तक ना हो ना, मन में एक घुटन सा रहता है।
तो इधर किल भाई स्प्रे में ले गया दोनों को ही, और क्या स्कारल करते यूपी। हाँ स्कारल कभी कभी अच्छा चल जाता है बट कभी कभी। तो इधर हमारे साथ बहुत ही गंदा वाला भसर सीन होने वाला है, क्योंकि हमारे ऊपर 3 स्क्वाड ऑलरेडी पुश कर देता है, कहते जहर होने वाला सीन। तो इधर ड्रॉप भी था, मतलब 3 स्क्वाड भी है, तो समझ ही सकते हो हमारे साथ क्या होने वाला है। और पबजी का ग्लिच क्या ही बोलूँ, मतलब ग्रेनेड वगैरह के कुछ साउंड आने नहीं वाला है, मेरे को कुछ भी साउंड नहीं आने वाला है, और कहते भसर तरीके से मरने वाला हूँ, और क्या ही बोला। तो भाई वीडियो को अच्छा लगा तो लाइक कर देना एंड सब्सक्राइब कर देना और शेयर भी कर देना। बोला था ना 9 होने वाला हो गया। और भाई जल्दी बहुत से ट्रिक्स एंड ट्रिक्स का वीडियो भी आने वाला है, मतलब डालने के समय नहीं मिला, वीडियो बनाने के समय नहीं मिल रहा है, कुछ काम पड़ रहा है, तो आने वाला है, देखते रहो। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइस, ओके बाय।